Why exactly severe aortic stenosis? Let's say for example, this is what is an aorta, this is an aortic valve. माइल्ड एओटिक स्टेनोसिस में अपने को मिलेगा A2 कंपोनेंट, बट सीवियर एओटिक स्टेनोसिस में नहीं मिलेगा. वाई एग्जैक्टली? बिकॉज इन केस ऑफ सीवियर एओटिक स्टेनोसिस, इमेजिन इट कि ये एओटिक वॉल इज नॉट ओपनिंग प्रॉपरली, और सीवियर एओटिक स्टेनोसिस में इट इज ओपनिंग वेरी माइल्ड ओपनिंग. इफ इट इज ओपनिंग ओनली वेरी माइल्ड, इट इज क्लोजिंग, इट इज नॉट गोइंग टू प्रोड्यूस एनी साउंड, बिकॉज वो तो ओपन ही नहीं हुआ था ना, तो क्लोज कैसे फास्ट होगा? इट इज नॉट गोइंग टू प्रोड्यूस faster aortic valve sound. So severe aortic stenosis, you may not see A2 component. Similarly, severe pulmonary stenosis is not going to produce any P2 also. Is not going to produce any P2. So these are the things which can be possible in case of single S2 और splitting. ये भी अपने को पता चल गया. A2 है तो P2 जो है वो थोड़ा सा लेट क्लोज हो रहा है. A2 है तो P2